आवारा पशुओं से परेशान गांव हुस्नपुर के किसानों और गांव वासियों के गांव में घूमते करीब 200 आवारा पशुओं को गांव के प्राथमिक स्कूल में बंद कर दिया गया और गांव के प्राथमिक स्कूल को गांव के डेरा बाबा गंगाराम जी में शिफ्ट कर दिया। परंतु गांव के कौन कौन से व्यक्तियों ने पशुओं को स्कूल में बंद किया, इस बारे में कोई पता नहीं लगा सका और कोई भी गांववासी इस मामले में और बोलने को तैयार नहीं है। जब पत्रकारों की टीम ने गांव का दौरा किया तो पशु पिछले करीब 2 दिनों से स्कूल में बंद है। जब इस संबंधित स्कूल की मुख्याध्यापिका श्रीमती महेंद्र कौर से बात की तो उन्होंने कहा कि स्कूल में पशु होने के कारण उन्होंने अपना स्कूल डेरे में लगाया है। करने के कारणों के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि इस बारे दिया पंचायत को बता सकती है। जब इस संबंधी गिद्दड़बाहा के एसडीएम आनंद सागर शर्मा के साथ बात की तो उन्होंने कहा कि जैसे ही उनको इस बारे में पता लगा तुरंत वह इस संबंधित अधिकारी बीडीपी और अन्य अधिकारियों के साथ गिद्दड़बाहा को जांच करने के लिए कहा है। मुक्तसर से अशफाक ढुड्डी। आपको पता है कि जो आवारा गौधन है उसको शिफ्ट करने की सरकारी गौशाला में मुहिम चलाई जा रही है। हुसनर गांव में कुछ व्यक्तियों ने क्या किया कि सरकारी स्कूल में गांव इकट्ठे कर लिए, ये सोच गांव के सरकारी स्कूल में कुछ पशुधन इकट्ठा कर लिया ये सोच के कि सरकारी गौशाला में इनको शिफ्ट किया जाएगा। और जैसे ही इसकी बारे में हमें सूचना मिली, हमने बीडीओ को तुरंत कार्रवाई करने के लिए कहा है कि तुरंत कार्रवाई की जाए और सरपंच से भी बात करी। अब स्कूल में से सारे जो गौधन है वो बाहर कर दिया गया है और जल्दी उसको शिफ्ट कर दिया। तो बच्चों कहाँ शिफ्ट कर रखा उतना टाइम? बच्चे वापस स्कूल में आ गए हैं जी साहब। मेरा नाम इंद्र कौर जी। किस स्कूल ਇੱਥੇ ਲਾਏ ਡੇਰੇ ਜੀ? ਉੱਥੇ ਜੀ ਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਲਾਉਣਾ ਪਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂ ਕਿੰਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਕਰਦੇ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੀ, ਪੰਚਾਇਤ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਚ ਸਕੂਲ ਆਇਆ ਜੀ? ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ? ਅੱਜ ਹੀ ਲਾਇਆ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ। ਬੱਚੇ 2 ਦਿਨ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਲਗਾਤਾਰ 2 ਦਿਨ? ਨਾ ਜੀ ਅੱਜ ਹੀ ਲਾਇਆ ਜੀ, 2 ਛੁੱਟੀਆਂ ਸੀ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਲਈ ਨਾ ਉੱਥੇ ਗਾਵਾਂ ਨਾਲ ਛੱਡੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਨਾ ਸਾਡਾ ਸਕੂਲ ਇੱਥੇ ਬੰਦ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ। ਤੇ ਉੱਥੇ ਗਾਵਾਂ ਕਾਹਤੋਂ ਛੱਡਦੀਆਂ ਜੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 12 ਪਸ਼ੂ ਨਾ ਗਾਂ ਛੱਡਣ ਜਾਣੇ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਛੱਡੀਆਂ ਸੀ ਉੱਥੇ, ਇਕੱਠੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਸਾਰੀ। ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਜੀ ਇਹ 2 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਜੀ।